गुड इवनिंग दोस्तों, मेरा नाम खुशी है। आप कुरकुरे खा के बोर हो रहे हो? आज मैं कुरकुरे को बहुत टेस्टी बनाने वाली हूँ। दोस्तों, हमें इसके लिए चाहिए टमाटर, प्याज, नींबू, बाउल और कुरकुरे चाहिए। हमें कुरकुरों को करना है। सबसे पहले इसके अंदर हमें प्याज है। आप इसके अंदर डालेंगे टमाटर। दोस्तों, चम्मच से इनको मिला लो। इनमें नींबू गाड़कर खा लेंगे। कितना नम्मी है। मेरा वीडियो कैसा लगा? मेरे वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना। थैंक यू।